सो एक बार दोनों गाड़ियों की एक बार साउंड मैं आपको सुना देता हूँ। एंड इसकी आप साउंड सुन सकते हैं। एंड ये थी कुछ इसकी साउंड। एंड इसके बाद हम आपको अब हमारी गाड़ी की साउंड सुनाते हैं, जिसमें कि लगा हुआ है Acra R1M एग्जॉस्ट। इसकी साउंड मैं आपको काफ़ी बार सुना चुका हूँ, लेकिन ये साइड बाय साइड कंपैरिजन है। सो फ़िलहाल साउंड का डिफरेंस आप सुनो। सो यार, अगर आपको एग्जॉस्ट लगवाना हो गाड़ी में, सो ये कुछ इस तरह से साउंड करने वाला है। Acra का R1M फुल सिस्टम एग्जॉस्ट है हमारी गाड़ी में। सो कुछ इस टाइप का आपको साउंड मिलने वाला है गाड़ी का, अगर आप एग्जॉस्ट इंस्टॉल करवाते हैं।